नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल सीखो समथिंग में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं इस पीट्रॉन के माइक्रो यूएसबी केबल को, जिसको मैंने अमेज़न से परचेज़ किया है 99 रुपीज़ में, जिसका रेगुलर प्राइस है 150 रुपीज़। तो चलिए इसको सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं और बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. तो चलिए अब इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको 1.5 मीटर लंबा वायर देखने को मिल जाता है, जो कि सच में 1.5 मीटर है, जैसा कि इसके स्पेसिफिकेशन में बोला गया है। यहाँ पर आपको ये नायलॉन से कवर मिलता है और इसके अंदर कॉपर है। मतलब यहाँ पर आप 5 वोल्ट और 3 एम्पियर मतलब 15 वाट तक का पावर ट्रांसमिशन इसमें कर सकते हैं, जो कि फास्ट चार्जिंग के लिए इनफ है। अगर आपके पास 15 वाट का चार्जर है और फास्ट चार्जर सपोर्ट करता है आपका मोबाइल फ़ोन, तो आप इस केबल को आराम से यूज़ कर सकते हो। अभी मैं अपने रेडमी नोट 5 प्रो में इस वीडियो को रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। मैंने इसमें इसको टेस्ट कर रखा है, ये 15 वाट तक का फास्ट चार्जर सपोर्ट करता है। दोस्तों, बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो आपको काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर देखने को मिलती है पीट्रॉन की तरफ से। यहाँ का पर जो प्लास्टिक इन्होंने यूज़ किया है काफ़ी अच्छी है दोनों साइड की तरफ से, और केबल भी काफ़ी अच्छी है। और इसमें बोला गया है कि यह नायलॉन के साथ साथ अंदर इसके कॉपर है, जिसमें आपको चार्जिंग में भी स्पीड अच्छी खासी देखने को मिलेगी। साथ में इसके मजबूती भी अच्छी है, और इसका बेंच टेस्ट किया गया है 10,000 टाइम्स। मतलब यहाँ पर अगर आप इस तरह से अगर मोड़ते हो, जैसे नॉर्मली हम चार्जर जब मोबाइल पे लगाते हैं तो यहीं पर को पकड़ के खींच देते हैं, तो इस तरह से ये 10,000 टाइम बेंच टेस्ट हो चुका है। मतलब इसको आप आराम से ऐसे करके खींच सकते हो, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, यह जल्दी ख़राब नहीं होगा मतलब। तो अगर आप इसको बाई करना चाहते हैं तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में से दिया गया बेस्ट बाय लिंक, उसमें आप इसको बाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, और कैसा लगा कमेंट करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू।